नमस्कार एवरीबॉडी एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज आप जैसे देख रहे होंगे आई एम अंडर द अम्ब्रेला बिकॉज इट्स रेनिंग हियर इन दिल्ली एंड आई ऑल्सो हैव टू रीच कॉलेज बिकॉज आई हैव अ रियली इंपॉर्टेंट लेक्चर टुडे एंड दैट इज़ ऑफ EVS। सो मतलब वो भी पूरा करना है, उसको मैं स्किप नहीं कर सकता। तो स्टे ट्यून्ड एंड देखते रहो क्या क्या होता है ब्लॉग के अंदर, मुझे भी नहीं पता। बाकी तो इट्स लाइक वेरी वाटरी स्लिपरी हियर, बट एनीवेज जाना तो पड़ेगा। सेम द अमाउंट ऑफ वाटर ग्रोथ। यहाँ देखो आप लोग, बिल्कुल भी भीड़ नहीं है और पानी देखो कितना भरा हुआ है। सीरियसली मैं अकेला तो नहीं जा रहा आज कहीं कॉलेज, तो यार इम्पोर्टेंट भी है, तो चलते हैं। गाइज एज यू कैन सी कि यहाँ पे कितनी विंड चल रही है, मतलब मेरे लिए वो हैंडल करना भी बहुत मुश्किल हो जा रहा है। क्या कहते हैं इसको, अम्ब्रेला। एंड लाइक लिटरली लुक एट माय फीट, सो मर्की। वहाँ पे देखो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। एंड मैं पीछे से भी पूरा भीग चुका हूँ। मतलब इट वॉज द वेरी बैड डिसीजन दैट आई हैव टेकन इन माई लाइफ ऑफ गोइंग टू द कॉलेज। एंड एक्चुअली देख सकते हो मैं अम्ब्रेला के अंडर हूँ, बट ये अम्ब्रेला के काफ़ी वेस्ट में है, जहाँ से वहाँ जा रहा है, प्रॉब्लम हो रही है। बट एनीवेज विल कम ओवर दिस एज़ वेल। आज बस जाना है कॉलेज, तो जाना है, कैसे भी करके जाऊँगा तो पक्का जाऊँगा। मैं मतलब आप लोग को क्या ही बताऊँ, मैं जा चुका था अपने बस स्टेशन पे, वेट कर रहा था कि वहाँ से ई-रिक्शा वगैरह कुछ मिल जाए। तो पहली बात, आज तो कोई घर से बाहर निकला नहीं है, बहुत कम लोग निकले हैं। एंड मैं उसके अंदर पूरा का पूरा भीग चुका हूँ, मतलब पूरे बैक से एंड फ्रंट साइड से। Even after having this umbrella on top of me to cover me, that has happened to me. But anyways, अब क्या ही कर सकता हूँ, मतलब एक तो लेट भी हो रहा, उसके बाद मेरे को जाना, अगर मैं अभी भी निकलेगा वहाँ के लिए कॉलेज के लिए, तो मैं पहुँच नहीं पाऊँगा। तो आज क्विट ही कर देते हैं यार, मतलब भीग गया मैं। बाकी देखते हैं आज का दिन कैसा होगा, क्या होगा, मज़े करते हैं फिर। ओके सो चलो। तो गाइस मैं घर आया, आके मैंने कपड़े वपड़े बदले, और ज़ुकाम तो मुझे पहले से ही था, बिकॉज पता नहीं क्यों इस बार मेरे को एयर कंडीशनर सूट नहीं कर रहा और बहुत ज़्यादा हो जाता है। बल्कि मैं उसको 26-27 डिग्रीज पे रखता हूँ, सेल्सियस बोल रहा हूँ, मैं उसको 26 डिग्रीज पे रखता हूँ एंड तब जाके चलाता हूँ। लेकिन तब भी मेरे जो है ना नाक भारी हो जाती है, कभी मतलब नोज़ ब्लो करने लग जाती है, कभी गला ख़राब हो जाता है वगैरह। और आज मैंने सोचा कि यार आज EVS पढ़ना है, बिकॉज EVS के अंदर ना मेरा बहुत इंटरेस्ट है। तो फिर मैंने सोचा कि मैं EVS पढ़ूंगा आज, और मतलब लाइक फुल ऑन एंजॉय करूँगा EVS को पढ़ते हुए, बिकॉज बहुत दिनों बाद EVS की क्लास हो रही थी। बट शायद वो भी किस्मत में नहीं थी। भीग भाग के फिर अपने घर आ के बालकनी में बैठ के एंजॉय कर रहा हूँ वेदर, मतलब ठीक है, क्या ही कह सकते हैं हम। Look at the dog's mourning whenever he is ringing the bell. Hear them properly. खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।